हेलो फ्रेंड्स, आई एम जोया। वेलकम टू माय चैनल हेल्थ इश्यूज ऑन यूट्यूब। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे कफ से छुटकारा पाने के कुछ आसान से घरेलू उपाय। घरेलू उपाय में सबसे पहले हम बात करेंगे अदरक की, क्योंकि अदरक जो है रसोई में यूज़ होने वाली एक कॉमन सी चीज़ है। इसके अंदर पाया जाता है एंटीऑक्सीडेंट जो हमारी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है और अदरक कफ से छुटकारा दिलाने में बहुत फ़ायदेमंद होती है। अब मैं आपको बताती हूँ अदरक और नमक किस तरह से कफ को दूर करता है और ये प्रक्रिया कैसे काम करती है। अदरक सांस नली के संकुचन में आ रही परेशानियों को कम करती है, जिससे सूखी खांसी में फ़ायदा मिलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होता है जो गले में जमा टॉक्सिन्स को दूर करता है और कफ को निकाल फेंकता है। दोस्तों, बस इतना ही नहीं, अदरक में ऐसे गुण होते हैं जो अस्थमा और ब्रोंकाइटिस को कम करते हैं। अगर अदरक में नमक मिला दिया जाए तो इसकी वर्किंग पावर डबल हो जाती है, क्योंकि नमक बैक्टीरियल ग्रोथ को रोकता है और गले में फंसे म्यूकस को निकालने में मदद करता है। कैसे करें इनका प्रयोग? हालांकि अदरक और नमक को एक साथ चबाने से बहुत ज़्यादा असर होता है, लेकिन बहुत से लोग ऐसा नहीं कर पाते। इसलिए अच्छा है कि आप इसका थोड़ा सा काढ़ा बनाकर पीजिए। अदरक और नमक। अदरक को छोटे पीस में काट लें, फिर उस पर थोड़ा सा नमक छिड़कें। अब इसे चबाएं और इसका रस निगल लें। अगर स्वाद में अच्छा नहीं लगे तो थोड़ा सा शहद चाट लें, जिससे इसका स्वाद चला जाएगा। अदरक का काढ़ा। अदरक का काढ़ा पीने से आपको और भी फ़ायदा होगा। इसे बनाने के लिए 1 से 1.5 इंच तक अदरक का टुकड़ा लेकर उसके छोटे छोटे पीस काट लें। फिर 1 गिलास खोलते हुए गर्म पानी में डाल लें। 1 चुटकी नमक भी डालें। फिर पानी आधा होने तक खौलाएं। फिर गैस को बंद कर दें और इसे छान कर रख दें। और जब ये पीने लायक ठंडा हो जाए तो इसे सिप लेकर पिएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं फ्यूचर में भी हम आपके लिए इसी तरह के वीडियोस लाते रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सबसे पहले हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करना न भूलें।